Auzubillahiminash-shaytanir-rajeem. Bismillahir-rahmanir-rahim. Amna Noor is here. I hope so, students. You all are fine. Today, the topic of our discussion is nervous tissue. Students, nervous tissue को समझने से पहले हम लोग एक बात डिस्कस करते हैं. We know that an animal survival depends on its ability to respond appropriately to stimuli from its environment. किसी भी ऑर्गेनिज्म, जो भी ऑर्गेनिज्म इस दुनिया में मौजूद है, उसका इस दुनिया में रहना उसका कुछ चीज़ों पर रिस्पॉन्स शो करने पर डिपेंड करता है. जैसे लेट्स सपोज स्टूडेंट्स, अगर हम एक इंसान के सामने एक लाइन आ गया है, एक शेर आ गया है, तो स्टूडेंट्स वो क्या करेगा? वो उसको रिस्पॉन्ड किस तरह से करेगा? वो शेर को देखते ही पीछे की तरफ भागना शुरू कर देगा. स्टूडेंट्स, ये थी एबिलिटी उसकी सरवाइव करने की. अगर वो वहीं पर खड़ा रहता तो क्या वो दुनिया में सरवाइव करता? नहीं, क्योंकि शेर उसे खा जाता. ठीक है स्टूडेंट्स, अब जो यहाँ पर स्टेटमेंट गिवन है उसमें कहा गया है कि किसी भी एनिमल का जिंदा रहना इस चीज़ पर डिपेंड करता है कि उसे इन्वायरमेंट से जो भी स्टिमुलाई मिला है उसने उसको अप्रोप्रिएटली बेहतर तरीके से रिस्पोंड किया है या नहीं किया. स्टिमुलाई कहते हैं स्टूडेंट्स जैसे एक ऐसी चीज़ जो इंसान की फिजिकल और बिहेवियरल चेंज कोज करे इंसान को. मतलब इंसान के बिहेवियर में तब्दीली आ जाए जिसे देखते ही. जैसे शेर, जो हमारा लाइन था वो हमारा स्टिमुलस था, और उस शेर को देखते ही जो चेंज हमने शो किया उसे हम क्या कहेंगे कि ये हम लोगों ने एक रिस्पॉन्ड दिया है खुद को बचाने के लिए उस जानवर से. तो क्या है कि किसी भी जानवर का किसी दुनिया में सरवाइव करने के लिए उसको दुनिया में दिखने वाली स्टिमुलाई को रिस्पॉन्ड करना ज़रूरी है. और ये नहीं कि सिंपल वो रिस्पॉन्ड करे, बेहतर तरीके से रिस्पॉन्ड करना ज़रूरी है. इसी तरह देखिए, अगर एक और एग्जांपल कंसिडर करें कि लेट्स सपोज आपका हाथ, आपने मोमबत्ती जलाई हुई है या आग जलाई हुई है, ठीक है, आग के ऊपर आपका हाथ चला गया है अचानक से. ठीक है, तो क्या होता है कि विद इन सेकेंड्स आपके ब्रेन को मैसेज डिटेक्ट किया जाता है कि आपका हाथ आग के पास आ गया है. आप फ़ौरन उस तरफ हाथ करते हैं, या फिर आपके देखने से पहले ही आपका हाथ पीछे की तरफ जा चुका होता है, उस आग से दूर जा चुका होता है. तो बच्चों, ये किसका काम है? ये बच्चे हमारे नर्वस टिश्यू का काम है. हमारा जो नर्वस टिश्यू है वो बॉडी में एक मुकम्मल तौर पे कोऑर्डिनेशन कायम करता है, जिसकी वजह से हमारी बॉडी रिस्पॉन्ड करती है. हमारे डिफरेंट पार्ट्स क्विकली रिस्पॉन्ड करते हैं. हमारे ब्रेन को मैसेज ट्रांसफ़र किया जाता है, और विद इन सेकेंड्स उस मैसेज के बेसिस पर हम अपना फंक्शन प्रॉपर तरीके से कर पाते हैं. अब दिस एबिलिटी रिक्वायर द ट्रांसमिशन ऑफ इंफॉर्मेशन अमंग द पार्ट्स ऑफ बॉडी. अब वो कह रहे हैं कि अगर हम लोगों ने अपने स्टिमुलाई को रिस्पॉन्ड शो करना है तो फ़ौरन मैसेज हमारे बॉडी के डिफरेंट पार्ट्स तक पहुंचना चाहिए. अब हमारे बॉडी के डिफरेंट पार्ट्स तक मैसेज कौन पहुंचाता है? नर्वस टिश्यू. नर्वस टिश्यू फॉर्म अ कम्युनिकेशन सिस्टम एंड परफॉर्म दिस टास्क. और नर्वस टिश्यू क्या है? एक हमारी बॉडी में कम्युनिकेशन सिस्टम हमारी बॉडी का बनाया हुआ है नर्वस टिश्यू ने, जो कि एक इस काम को परफॉर्म करेगा. किस काम को? कि आपने लाइन को देखा तो आपको किस डायरेक्शन में भागना है और किस स्पीड से भागना है, इस चीज़ को कौन कोऑर्डिनेट करेगा? आपका नर्वस टिश्यू कोऑर्डिनेट करेगा. दिस टिश्यू इज़ मेनली कंपोज्ड ऑफ नर्व सेल. अब जो नर्वस टिश्यू है वो नर्व सेल से मिलकर बना हुआ है. नर्व सेल को न्यूरॉन्स भी कहा जाता है. और नर्व सेल्स का काम क्या है? मैसेज को कंडक्ट करवाना, मैसेज को ट्रांसफ़र करवाना इन द फॉर्म ऑफ नर्व इम्पल्स की शक्ल में. नर्वस टिश्यू इज़ फाउंड इन ब्रेन, स्पाइनल कॉर्ड एंड नर्व्स. नर्वस टिश्यू जो है हमारे ब्रेन में, स्पाइनल कॉर्ड में और हमारे नर्व्स में मौजूद होता है. अब बच्चे फंक्शनिंग किस तरह से होगी? हमारी आंखों ने लेट्स सपोज लाइन को देखा कि लाइन हमारी तरफ आ रहा है. ठीक है, हमारी आंखों ने मैसेज को ब्रेन की तरफ ट्रांसफ़र किया, क्योंकि हमारे नर्वस टिश्यू वहाँ पर भी मौजूद है. हमारी आंखों ने मैसेज नर्व इम्पल्स की मदद से ब्रेन तक ट्रांसफ़र किया. ब्रेन ने स्पाइनल कॉर्ड को मैसेज दिया कि स्पाइनल कॉर्ड ये काम करे कि वो हमारे बोन्स यानी हमारी लेग्स को मूवमेंट की तरफ रवाना करे, मूव करने की तरफ
ट्रांसफ़र करें। और एज अ रिज़ल्ट क्या हुआ, हम मूव करना शुरू हो गए, हम भागे और एक ऐसी सेफ प्लेस पर पहुंच गए जहां तक लाइन नहीं पहुंच सकता और हमारी ज़िंदगी बच जाएगी। बेसिकली स्टूडेंट्स, यहां पर डिस्कशन की बात ये थी कि नर्वस टिश्यू का बेसिक फंक्शन ये है कि हमें हमारी इन्वायरमेंट में जो भी चेंजेस आती हैं या हमारे इन्वायरमेंट में जो भी तब्दीलियां आएंगी, हम उसे बेहतर तरीके से रिस्पोंड करते हैं। किसकी वजह से? नर्वस टिश्यू की मदद से। क्योंकि नर्वस टिश्यू नर्व इम्पल्स की मदद से हमारी बॉडी में मैसेज ट्रांसफ़र करता है। आगे मूव करते हैं बच्चों। ये एक नर्व सेल है, ठीक है। देखें आप लोगों को ये लेंथी इलोंगेटेड नज़र आ रहा है। एक मिनट स्टूडेंट, ये लेंथी नज़र आ रहा है आप लोगों को, ठीक है। फर्दर स्टूडेंट्स, एक तो ये लेंथी नज़र आ रहा है, इस पूरे स्ट्रक्चर को नर्व सेल कहते हैं। और ये साइड पर हमें नर्व सेल बनाकर दिखाए गए हैं कि किस तरह से बच्चों ये नेटवर्क सा इन्होंने बनाया हुआ है और किस तरह से ये मैसेज एक जगह से दूसरी जगह कंडक्ट होता है, ठीक है स्टूडेंट्स। आगे चलते हैं स्टूडेंट्स। हम लोगों ने ऑलमोस्ट तमाम एनिमल टिश्यूज़ के बारे में डिस्कशन कर ली है। एपिथेलियल टिश्यू के बारे में भी डिस्कशन हो चुकी है कि ये हमारे स्किन सेल हमारी स्किन की प्रोटेक्शन में इन्वॉल्व होता है। फर्दर हम लोगों ने नर्वस टिश्यू के बारे में अभी बात की, मसल टिश्यू के बारे में भी बात हो चुकी है, और बोन, कार्टिलेज और ब्लड, ये तीनों क्या है, कनेक्टिव टिश्यूज़ हैं और इनके बारे में भी बातचीत हो चुकी है। आप मेरे दूसरे लेक्चर्स में इनके बारे में स्टडी कर सकते हैं। थैंक यू सो मच। अल्लाह हाफिज़। आई होप सो कि आप लोगों को सारा टॉपिक समझ आ गया होगा।